जनपद हापुड़ के थाना पिलखवा कोतवाली क्षेत्र में शनिवार को ट्रेन की चपेट में आकर एक युवक की दर्दनाक मौत हो गई। सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची, जिसने शव कब्जे में लेकर उसकी पहचान करने का प्रयास शुरू किया। मामला शनिवार का है, जब लोगों ने रेलवे ट्रैक पर एक युवक का शव पड़ा देखा। बताया जा रहा है कि ट्रेन की चपेट में आकर युवक की मौत हो गई। मृतक सुनने और बोलने में असमर्थ था। पुलिस ने शव कब्जे में लेकर उसकी शिनाख्त की, जिसके बाद परिजनों को मामले से अवगत कराया। परिवार में कोहराम मचा है। पिलखवा क्षेत्र के मोहल्ला किशनगंज निवासी लोकेश ने बताया कि उनका पुत्र अमित जन्म से सुनने और बोलने में असमर्थ था, जो किसी कारण रेल की पटरी पर पहुंच गया। ट्रेन की चपेट में आने से वह गंभीर रूप से घायल हो गया। मौके पर ही उसकी मौत हो गई। मृतक के पिता ने बताया कि परिवार में मृतक अमित दूसरे नंबर का पुत्र था। जैसे ही घटना की सूचना परिजनों को मिली तो परिवार में हडकम मच गया। वहीं सूचना पर मौके पर पहुंची पुलिस ने आवश्यक कार्रवाई शुरू कर दी।